हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू स्टैंडिया चैनल पर। मुझे कुछ कहना है आप लोगों से। पहले तो ये कहना है, बहुत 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 से ज़्यादा थैंक्स इतना प्यार देने के लिए और इतना सपोर्ट करने के लिए। आप लोगों को प्यार से मेरा चैनल अभी 6K कंप्लीट हो गया, लेकिन वॉच टाइम बहुत से ज़्यादा कम है। मेरे सभी व्यूअर्स के पास मेरी यही विनती है, मेरा सारे वीडियो पूरा वॉच करना प्लीज़। हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू स्टैंडिया चैनल पर। मुझे कुछ कहना है आप लोगों से। पहले तो ये कहना है, बहुत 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 से ज़्यादा थैंक्स इतना प्यार देने के लिए और इतना सपोर्ट करने के लिए। आप लोगों को प्यार से मेरा चैनल अभी 6K कंप्लीट हो गया, लेकिन वॉच टाइम बहुत से ज़्यादा कम है। मेरे सभी व्यूअर्स के पास मेरी यही विनती है, मेरा सारे वीडियो पूरा वॉच करना प्लीज़। और भी न्यू और ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए।